दोस्तों कैट्स के एयर ड्रॉप को अपने बाइबिट पर लेने के लिए यहाँ पर आपको एयर ड्रॉप के सेक्शन पर जाना है, देन एक्सचेंज पर क्लिक कर लेना है। अगेन एक्सचेंजेस पर क्लिक करना है, कंटिन्यू पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर बाइबिट सिलेक्ट करके सेंड हेयर पर क्लिक कर लेना है। मियाओ आई हैव इट पर क्लिक करना है। देन यूआईडी कैट्स डिपॉजिट एड्रेस और मेमो कहाँ से डालना है, यहाँ से बैक आना है और बाइबिट को ओपन कर लेना है। देन एक्सेस पर जाना है, देन डिपॉजिट पर क्लिक करना है। यहाँ से डिपॉजिट क्रिप्टो पर क्लिक करना है। यहाँ से आपको सर्च करना है कैट्स। तो यहाँ पर हमारा कैट्स शो हो चुका है। देन इसको आपको ओपन कर लेना है। चूज ए चेन टाइप, आपको टोन ही सिलेक्ट करना है। देन यहाँ से आपको ये वाला डिपॉजिट एड्रेस कॉपी करना है और मेमो एड्रेस को कॉपी कर लेना है। यहाँ से बाइबिट का जो भी यूआईडी है उसको आपको कॉपी कर लेना है। यहाँ से आपको बैक जाना है। यहाँ से आपको जो है यूआईडी डालना है। सबसे पहले आपने जो प्रोफाइल से कॉपी किया है उसको डालना है। कैट डिपॉजिट एड्रेस जो है ये वाला आपको डालना है और मेमो आईडी आपको यही डालना है। देन सेंड हेयर पर क्लिक कर लेना है। आपका जो है डिपॉजिट लग जाएगा।